हेलो स्टूडेंट्स, वेलकम टू ऑल ऑफ यू। आज हम पढ़ेंगे न्यूट्रिशन इन एनिमल्स क्लास 7 साइंस का चैप्टर 2। फर्स्टली अगर हम देखें चैप्टर फर्स्ट में हमने समझा था कि प्लांट्स क्या करते हैं, अपना खाना खुद बनाते हैं ड्यू टू फोटोसिंथेसिस करके। लेकिन एनिमल्स जो होते हैं अपना खाना खुद नहीं बनाते हैं। एनिमल्स जो होते हैं वो दूसरे एनिमल्स में और प्लांट्स में डिपेंड होते हैं, आइदर डायरेक्टली और ईटिंग अदर प्लांट्स, और इनडायरेक्टली। डायरेक्टली कैसे होते हैं, दूसरे प्लांट्स को खा के, और इनडायरेक्टली कैसे होते हैं, बाय ईटिंग एनिमल्स दैट ईट प्लांट, जो प्लांट्स खा रहे हैं, जैसे कि गॉट जो प्लांट्स खाती है, और दूसरा एनिमल जैसे कि टाइगर होता है वो उस पर डिपेंड होता है जो घास को खाता है। टाइगर तो नहीं खाता घास, तो इसीलिए वो दूसरे एनिमल्स में डिपेंड होता है, ठीक है। और सम एनिमल्स ईट बोथ प्लांट्स एंड एनिमल्स। कुछ एनिमल्स ऐसे होते हैं जो दोनों चीज़ खाते हैं, फ्लैश भी और प्लांट्स भी, जैसे कि डॉग होता है ना। और रिकॉल दैट ऑल ऑर्गेनिजम्स इंक्लूडेड ह्यूमंस रिक्वायर्ड फूड ऑफ ग्रोथ। फूड जो भी ह्यूमंस भी खाते हैं फूड, और भी सारी जितने भी ऑल ऑर्गेनिजम्स की बात करें तो सबको फूड की ज़रूरत होती है। किसके लिए? अपनी ग्रोथ के लिए और रिपेयर करने के लिए। फंक्शन ऑफ द बॉडी के बहुत सारे काम होते हैं जो कि चलना फिरना, बहुत सारे ऐसे काम होते हैं जो कि ज़रूरत होती है हमें फूड की। एनिमल्स न्यूट्रिशन जो होते हैं इंक्लूडेड न्यूट्रिएंट। एनिमल्स जो होते हैं वो न्यूट्रिएंट रिक्वायरमेंट खाते हैं, न्यूट्रिशन उन्हें भी ज़रूरत होती है। मोड ऑफ इनटेक ऑफ फूड जो होता है वो क्या करता है, यूटिलाइज करता है अपने बॉडी में। उसके बाद अगर हम बात करें, हमने बहुत सारी चीज़ें जैसे हमने पढ़ी थी क्लास 6 में कंपोनेंट्स ऑफ फूड्स में, उसमें बहुत सारी चीज़ें जैसी होती हैं, लिस्ट होती है, जैसे कि हो गई हमारी प्रोटीन, और प्रोटीन होता है, कार्बोहाइड्रेट होता है, फैट होता है ना, फैट होता है, मिनरल्स होता है, और क्या होता है, विटामिन्स होता है, न्यूट्रिशंस होते हैं। ये सारे के अलग अलग काम होते हैं। प्रोटीन हमारी बॉडी में ग्रोथ करता है, प्रोटीन हमारी बॉडी को रिपेयर रखता है ना। कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स जो होते हैं एनर्जी देते हैं, मिनरल्स भी होता है, विटामिन्स भी होते हैं, सबका अलग अलग काम होता है। तो कंपोनेंट्स ऑफ फूड जैसे कि सच एज कार्बोहाइड्रेट। अगर हम कार्बोहाइड्रेट की बात करें तो ये एक कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस होता है, जो कि कॉम्प्लेक्स मतलब एक पूरा ऐसा सब्सटेंस जो कि इसको इतनी ज़्यादा ज़रूरत नहीं होती, ये हम अपनी बॉडी में हमारे स्टोर रहता है। तो कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस कैन नॉट बी यूटिलाइज एज सच, ज़्यादा यूटिलाइज नहीं किया जाता। इसको टाइम आने पे जैसे हमारे लिए एनर्जी की ज़रूरत होती है तो ये हमें एनर्जी प्रोवाइड करता है। दे आर ब्रोकन डाउन इनटू सिंपलर सब्सटेंस। जैसे कि कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस होता है, कॉम्प्लेक्स हुआ उसको हमने छोटे छोटे करके, जैसे कि बॉडी हमारी सिंपलर सब्सटेंस में कन्वर्ट करती है, जिसको हम कहते हैं डाइजेशन। डाइजेशन क्या होता है, जो कि कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस को एक सिंपल सब्सटेंस में कन्वर्ट करता है। पचाना जिसे कहते हैं डाइजेशन, इसको हम पचा देते हैं। डिफरेंट वे ऑफ टेकिंग फूड। सबका जो खाने का तरीका होता है, खाना खाने का सबको ज़रूरत तो होती है, मगर सबका खाना खाने का तरीका अलग होता है। अगर हम बात करें बी जो होती है और हमिंग बर्ड्स जो होती हैं, जैसे कि मधुमक्खी और चिड़िया जो होती है, बर्ड्स होती हैं, वो क्या करती हैं, सक कर लेती हैं, जैसे कि नेक्टर को। प्लांट्स में जूस होता है, नेक्टर कहा जाता है उसे, उसको चूस लेती हैं, वो भी उनके लिए खाना ही है। और इनफेक्ट्स ऑफ ह्यूमन बींग्स जो होते हैं और मैनी अदर एनिमल जो होते हैं वो मदर मिल्क पीते हैं। और स्नैक लाइक पाइथन, जो कि स्नैक जो होते हैं, कुछ स्नैक क्या करते हैं, स्वेलो कर लेते हैं, निगल लेते हैं अपने जो भी प्रे होता है, उनका खाना जो भी होता है, ठीक है। और सम एक्वेटिक एनिमल्स जो होते हैं पानी में रहते हैं, वो फिल्टर टिनी फूड पार्टिकल्स खाते हैं। फ्लोटेड नियर बाई फीड, जो भी उनके आसपास होता है खाना उसको खा के रहते हैं। ऐसे ही बहुत सारी चीज़ें जैसे एक्टिविटी में बताया है। ये सारे एनिमल्स की जो काइंड ऑफ फूड्स होते हैं ना वो अलग अलग तरीके के होते हैं। जैसे कि स्नेल क्या खाता है, स्नेल घास खाता है, और किस तरीके से खाता है, च्युइंग करके खाता है। मतलब कि ये लिखा है च्युइंग मतलब होता है चबा के खाना, जैसे कि हम लोग खाते हैं, ह्यूमंस खाते हैं च्युइंग करके। आंट क्या खाती है, आंट इंसेक्ट्स खाती है, कीड़े मकोड़े खाती है ना। इसका खाने का तरीका अलग होता है। कीड़े मकोड़े तो खाती है मगर वो स्क्रैपिंग करके खाती है, पीस कर खाती है, ओके। ईगल क्या खाता है, ईगल फ्लैश खा लेता है, वो क्या करता है, स्वेल कर लेता है, मतलब निगल लेता है। हमिंग बर्ड्स और लाइस एक ऐसे होते हैं जो कि हमिंग बर्ड्स तो नेक्टर खाती है, जैसे कि जूस होता है प्लांट्स का जूस,
खुद सक कर लेती है, चूस लेती है, ये भी सक कर लेते हैं, ये ब्लड को सक करती है। लाइस और मॉस्किटो भी ब्लड को सक कर लेता है, निगल लेता है, चूस लेता है ना। और बटरफ्लाई किसको करती है? नेक्टर को करती है। और हाउस फ्लाई जो होती है, हाउस फ्लाई किसको करती है? जो हाउस फ्लाई होती है मक्खी, मक्खी ऐसी चीज़ों को खाती है जो ख़राब चीज़ों में ज़्यादातर बैठती है। मक्खी को देखा होगा अपने ख़राब चीज़ों पे, गंदी चीज़ों पे, डिकेइंग चीज़ें, डिकेइंग मैटर्स होते हैं, ख़राब मैटर्स, उसको खाती है। ठीक है, जो ये अलग अलग चीज़ें हैं जो अलग अलग तरीके की चीज़ें खाते हैं। ओके, उसके बाद जैसे कि इसमें बताया गया आपको स्टार फिश के बारे में। स्टार फिश भी उसका खाने का तरीका अलग होता है। जैसे कि स्टार फिश का जो खाना होता है ना वो कुछ इस तरीका होता है, जैसे हार्ड सेल वाले एनिमल्स देखें जिसके ऊपर हार्ड सेल होता है और वो उसके अंदर रहते हैं, उसको हार्ड सेल के अंदर रहते हैं। हार्ड सेल किससे बना होता है? कैल्शियम कार्बोनेट से बना होता है। और अगर वो हार्ड सेल ओपन करे तो एनिमल्स निकलता है उसके सेल के अंदर, वो खाती है। सॉफ्ट एनिमल्स जो होते हैं उसके अंदर उसको खाती है। उसको कैसे खाती है? स्टारफिश के अंदर जो होता है स्टोमच होता है, एक पेट होता है, उसको बाहर निकालती है, पेट को ही बाहर निकालती है और इसके अंदर वाला एनिमल्स को अंदर ले जाके वो अपने फूड को खाती है और बॉडी जो है उसकी खाना यूटिलाइज कर लेती है और स्लोली डाइजेस्ट भी कर लेती है। तो ये स्टारफिश का तरीका था खाना खाने का। ओके, उसके बाद हम बात करें डाइजेशन इन ह्यूमन। ह्यूमन के बारे में बताया गया है कि ह्यूमन किस तरीके से खाते हैं। हमको पता है ह्यूमन कैसे खाते हैं, माउथ के थ्रू खाते हैं। माउथ होता है उससे हम खाते हैं, हाथ से ले जाते हैं माउथ में और माउथ से खाते हैं। उसके बाद हम बात करें ये जो अनयूज्ड पार्ट होता है हमारे खाने का, जो हमारे खाना जो होता है डाइजेस्ट हो जाता है, उसके बाद जो खाना बचता है जो हमारे बॉडी के लिए सही नहीं होता, क्या होता है वो नहीं होता, तो वो इनसाइड हो जाता है, हमारी बॉडी के निकल जाता है। ओके, उसके बाद पासिस थ्रू अ कंटिन्यू कैनाल। कैनाल के थ्रू हम जाते हैं। जैसे कैनाल जो होता है वो क्या होता है? बकल कैविटी, जैसे कि मुंह जो होता है बकल कैविटी से हमारा खाना शुरू होता है। हम माउथ से खाना शुरू करते हैं, उसके बाद जो एंड पार्ट होता है हमारा एनस तक जाता है, मतलब एनस तक हमारा जो होता है खाना निकल जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले कौन सा? बकल कैविटी से हमारा खाना स्टार्ट होता है और जो भी पूरी प्रोसेस होती है, पूरी प्रोसेस को हम कैनाल बोलते हैं। क्या बोलते हैं? कैनाल। कैनाल से ही पूरी प्रोसेस जो है चलती है हमारी। तो उस पूरी प्रोसेस में क्या क्या आता है? बकल कैविटी आता है जो हमारे माउथ में होता है। उसके बाद फूड पाइप आता है। फूड पाइप को हम क्या कहते हैं? ये फूड पाइप दिख रहा है आपको, पूरा फूड पाइप है जिसके थ्रू खाना अंदर जाता है। फूड पाइप को हम ओसोफेगस भी बोलते हैं। ठीक है, उसका दूसरा नाम है ओसोफेगस। उसके बाद स्टोमच आता है, जो कि आपको ये दिख रहा होगा स्टोमच का यहाँ पे। उसके बाद आता है स्टोमच, उसके बाद आता है स्मॉल इंटेस्टाइन, लार्ज इंटेस्टाइन और फिर रेक्टम और फिर एनस। ये पूरे पार्ट जो होते हैं ये क्या होते हैं? ये एक कैनाल होते हैं जो पूरे प्रोसेस, हमारा खाने को पूरा प्रोसेस जो होता है ये सबके थ्रू ही चलता है। एक भी चीज़ अगर हमारी ख़राब हो जाती है, क्या होता है? हमारा बॉडी सही से काम नहीं करता। तो हमारी जो भी चीज़ें हम देख सकते हो पूरे जो है हमारी स्टोमच से ही कनेक्ट है। हमारा पेट सही होगा तो हमारी पूरी बॉडी सही रहेगी। तो इसीलिए ये सब प्रोसेस होती है जो होती है। उसके बाद इज़ इट नॉट अ वेरी लॉन्ग पाथ? ये पूरा एक लॉन्ग प्रोसेस नहीं होता, ये सब एक ही तरीके, मतलब एक साथ काम करते हैं। सारे पार्ट एक साथ ही एक दूसरे की हेल्प करते हैं और एक से दूसरी जगह खाना पास होता है। और जो भी प्रोसेस है हम अभी देखेंगे कि कैसे कैसे हम प्रोसेस करते हैं और खाना हमारा जो है डाइजेस्ट होता है। तो इन सारी चीज़ों को क्या बोलते हैं? एलिमेंट्री कनाल। एलिमेंट्री कनाल क्या होता है? डाइजेस्टिव ट्रैक। पूरे चीज़ों का खाना पचाने का जो भी होता है उसे हम बोल देते हैं एलिमेंट्री कनाल बोलते हैं। ठीक है, इसमें क्या क्या नाम आ जाते हैं एलिमेंट्री कनाल में? एलिमेंट्री कनाल में सारे नाम आ जाते हैं। बकल कैविटी, उसके बाद ये हमारा फूड पाइप, ओसोफेगस, उसके बाद हमारा स्टोमच आता है, स्मॉल इंटेस्टाइन आता है, लार्ज इंटेस्टाइन आता है, रेक्टम आता है और एनस आता है। ओके, उसके बाद हम बात करें द इनर वॉल जो होती है, इनर वॉल ऑफ द स्टोमच ऑफ द स्मॉल इंटेस्टाइन। अगर हम यहाँ पे देखें, द फूड कंपोनेंट्स ग्रेजुअली गेट डाइजेस्ट एज फूड ट्रेवल थ्रू द वेरियस कंपोनेंट्स। सब जगह जाता है, खाना पहुँचता है। और जो इनर वॉल होती है, स्टोमच जो होता है, वहाँ खाना जाता है, फिर स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है, वहाँ से पास होके डिफरेंट फिर स्लेवरी ग्लैंड सच एज स्लेवरी ग्लैंड जो होता है वहाँ जाता है, लिवर में जाता है, फिर पैंक्रीज जाता है। वहाँ पे से पैंक्रीज क्या करता है? लिवर जो होता है ना, सबसे पहले फूड पाइप पे जाएगा, फिर जो जे टाइप स्ट्रक्चर होता है हमारा
वहाँ जाता है, स्टोमच में जाता है। फिर सच एज उसे कहते हैं जैसे कि वेरियस ग्लैंड जो होते हैं वो प्रोड्यूस होते हैं कैनाल के, जैसे कि स्लीवरी ग्लैंड्स निकलते हैं हमारे माउथ से, ग्लैंड निकलते हैं। स्लीवरी ग्लैंड होता है सलाइवा, स्लीवरी ग्लैंड को बोला जाता है सलाइवा। सलाइवा क्या होता है, जैसे मुंह में से पानी निकलता है हमारे, उसको हम सलाइवा बोलते हैं। जो हमारे मुंह में से ही प्रोड्यूस होता है उसे बोलते हैं स्लीवरी ग्लैंड, जो प्रोड्यूस होता है। और अगर हम देखें ये होता है लिवर से पैंक्रीज सिक्रेट द डाइजेस्टिव जूस। पैंक्रीज क्या करता है, जैसे यहाँ पे लिवर है, लिवर के इधर जो है पैंक्रीज है, यहाँ पे नाम दिख रहा है, ये है पैंक्रीज, ये है पैंक्रीज जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन में बीच वाले हिस्से में पहुँचाता है हमारे खाना। ठीक है, उसके बाद जो जूस होता है वो सिक्रेट किया जाता है, जिसे हम डाइजेस्टिव जूस कहते हैं। डाइजेस्टिव जूस क्या करता है, हमारे खाने को डाइजेस्ट करता है। और फूड विल सिंपल वन, जैसे कि हार्ड फूड होता है उसको एक सिंपल खाने में, सिंपल उसमें कन्वर्ट कर देता है। तभी कहते हैं हम अच्छे से च्यू करके खाना चाहिए। अगर हम अच्छे से च्यू करके चबा कर खाएंगे तो हमारा खाना अच्छे से पच जाएगा। अगर हम सही से नहीं खाएंगे तो हमारे जो टाइम होता है हमारा वो ज़्यादा पचने में ज़्यादा टाइम लगता है। तो द डाइजेस्टिव जो ट्रैक होता है, जो खाना जहाँ पे पचता है, एसोसिएटेड ग्लैंड टुगेदर डाइजेस्टिव सिस्टम, सारे जो सिस्टम है वो एक तरीके से काम करते हैं एक साथ, फिर हमारा खाना जो है डाइजेस्ट होता है। उसे हम फिर सबको क्या बोला गया है, डाइजेस्टिव सिस्टम बोला गया है, जो हमारे खाने को पचाने में मदद करता है। नाउ लेट अस नो व्हाट हैपन टू फूड, डिफरेंट पार्ट्स ऑफ डाइजेस्टिव ट्रैक। अब हम एक एक करके जानेंगे कि क्या क्या चीज़ें होती हैं जो कि डाइजेस्ट करने में मदद करती हैं। सबसे पहला पार्ट आता है खाना खाने का माउथ से ही हम खाते हैं। तो हम फर्स्टली बात करेंगे माउथ की और बकल कैविटी की। माउथ को हम बकल कैविटी भी बोलते हैं। ठीक है, माउथ, जो फूड इज़ टेकन इनटू द बॉडी थ्रू द माउथ। हम सबसे पहले माउथ में खाएंगे, माउथ में ले जाएंगे, फिर द प्रोसेस टेकिंग फूड इनटू द बॉडी इज कॉल्ड इंजेशन। इंजेशन क्या होता है, इंजेशन होता है जो भी हमने खाना माउथ में गया, माउथ में जब खाना गया जो हमने उसको खाया उसको हम इंजेशन बोलते हैं। जो मतलब कि सबसे पहली प्रोसेस होती है हमें खाने की माउथ में, और तो कहीं से नहीं खाते, हम माउथ से ही खाते हैं। तो माउथ को हम जैसे हमने माउथ में खाना डाला उसे हम बोलेंगे इंजेशन। ओके, व्हेन वी च्यू द फूड विद द टीथ, हमने टीथ से क्या किया, च्यू करा और उसको ब्रेक इट किया। जैसे कि बड़े चीज़ को, रोटी का बड़ा टुकड़ा लिया, उसको हमने च्यू करके किससे पीस में, छोटे स्मॉल पीस में कन्वर्ट किया। ईच टूथ, हमारा ईच दांत जो होता है, एक एक दांत जो होता है, सेपरेट सॉकेट इनटू द गम्स में चिपका होता है हमारा दांत। गम्स क्या होते हैं, दांत के ऊपर गम्स होते हैं। दांत जो होते हैं वो जिससे अटैच होते हैं उसे गम्स बोलते हैं। आवर टीथ इज़ वेरी इन द एपरेंस एंड परफॉर्म डिफरेंट फंक्शंस। हमारे सारे टीथ अलग अलग काम करते हैं। अकॉर्डिंग दे गिवन द डिफरेंट नेम्स, उसको नेम्स भी डिफरेंट तरीके के दिए गए हैं। जैसे कि यहाँ पे आप देखोगे अपने जो देखोगे ना अपने दांतों को, तो आप गिनना कि आपके दांत हैं कितने। तो आपको देखा है सबसे पहले होते हैं मोलर टीथ। मोलर टीथ जो होते हैं ना वो पीछे के होते हैं, पीछे के तीन होते हैं, यहाँ से पीछे के 3 ये होते हैं मोलर टीथ। मोलर टीथ सबसे बड़ों में आते हैं। एडल्ट जब हम होते हैं तो हमारे मोलर टीथ आते हैं, जो आपको यहाँ पे भी बताया गया है। डू यू रिमेंबर अबाउट फॉलिंग इन योर टीथ, जब आपको पता होगा आपके जब छोटे होंगे तो आपके टीथ जो है टूटे होंगे, है ना। द फर्स्ट सेट ऑफ टीथ ग्रो, जब हमारे टूटते हैं बिटवीन 6 to 8, जब हम 6 से 8 साल के होते हैं ना, तो हमारे दांत जब होते हैं वो दूध के होते हैं, वो निकल जाते हैं। उसके बाद सेकंड स्टेज आती है जो परमानेंट टीथ होते हैं। जब उसके बाद एक बार जब दांत झड़ जाते हैं, उसके बाद जब नए टीथ आते हैं वो सीधा के सीधा हमारे कब होते हैं, या तो हमारे दांत खराब हो जाते हैं, या फिर जब हम एडल्ट हो जाते हैं, बहुत बड़े बुजुर्ग हो जाते हैं, ओल्ड हो जाते हैं, तब गिरते हैं। या फिर अगर हम सही से केयर नहीं करते तो हमारे दांत गिर जाते हैं। ठीक है, और सबसे पहले हम बात करें अगर मोलर टीथ होते हैं एडल्ट में। ओके, और इंसीजर्स क्या होते हैं, जो कि सबसे आगे के होते हैं। ये आगे के 4 दांत जो होते हैं इंसीजर्स होते हैं। सबका अलग अलग काम होता है। इंसीजर्स का काम होता है कटिंग करना, कटिंग करते हैं, च्यूइंग करते हैं, कट करते हैं, कुछ भी चीज़ कट करते हैं। सबसे पहले अगर हमने एप्पल खाया तो सबसे पहले हम किससे कट करेंगे, सबसे आगे वाली दांतों से कट करेंगे। फिर एक होते हैं, ये होते हैं कैनिंग कैसे होते हैं, कुछ पैने से दांत, ऐसे देखे होंगे नुकीले से दांत, इस टाइप के दांत होते हैं। ये होते हैं
कैनिंग, कैनिंग दांत होते हैं, यहाँ पे एक ये होता है और एक ये होता है, 2 ही दांत होते हैं कैनिंग। उसके पीछे आते हैं प्रीमोलर। प्रीमोलर जो होते हैं ये प्रीमोलर होते हैं, पीछे के 2 दांत, यहाँ के 2 दांत होते हैं। प्रीमोलर का काम क्या होता है? ग्राइंड करना, कटिंग, ग्राइंड। कटिंग तो हमने आगे वाले से करते हैं और ग्राइंड, पीसना किससे करते हैं? प्रीमोलर से। जो जनरली बच्चों के दांत होते हैं प्रीमोलर तक होते हैं। फिर जब हम बड़े होते जाते हैं तो हमारे मोलर टीथ आते हैं, बहुत बड़े वाले, पीछे वाले, बहुत हार्ड होते हैं ये इजली आते नहीं हैं, बड़े में आते हैं। और जब ये टूटते हैं तो ईजिली नहीं टूटते, इनको बहुत हार्ड होते हैं ये, जिसको हम बोलते हैं मोलर टीथ, जिसे हम बोलते हैं अक्ल दाढ़। अक्ल दाढ़ आती है बड़े में, तो ये पीछे के दांत ही तो आते हैं, वो अक्ल दाढ़ होती है, ठीक है, जो बड़े में आती है। तो ये सबके रोल आपने देखे, क्या क्या रोल थे। सबसे पहले इंसिजर्स, कटिंग करने के लिए। कैनिंग, कैनिंग क्या होते हैं? कुछ भी चीज़ खींचने के लिए, टेयर करने के लिए। पैने दांत क्या होते हैं? कुछ भी चीज़ अगर हमें खींचनी है तो क्या होगा? कैनिंग होगी। प्रीमोलर कटिंग करने के, वो च्युइंग करने के लिए होते हैं, चबाने के लिए प्रीमोलर। फिर मोलर के लिए च्युइंग करने के लिए, जो भी हम खाना खाते हैं उसको पीसने के लिए मोलर टीथ होते हैं, ठीक है। आवर माउथ हैज़ द सलेवरी ग्लैंड विच इज़ सिक्रेट सलाइवा। जैसे हमने पहले बताया, सलाइवा सिक्रेट होता है हमारे सलेवरी ग्लैंड में। डू यू नो द एक्टिविटी ऑफ सलाइवा ऑन फूड? कैसे हमारा सलाइवा बनता है? हमारा सलाइवा भी बनता है हमारे माउथ में। जैसे कि अगर हम देखें, हमारा टेस्टी फूड जब आता है हमारे सामने तब हमारा सलाइवा निकलता है। इसकी एक्टिविटी यहाँ पे बताई गई है। एक जो हमने लिया है यहाँ पे टेस्ट ट्यूब लिया है, 2 चीज़ें ली हैं। एक में हमने बॉइल्ड राइस डाला है, दूसरे में चुई करी भी डाला है, जो हमने अच्छी तरह चबा रखा होता है वो डाला है। उसके बाद हमने वाटर डाला है और आयोडीन सॉइल डाला है, सॉल्यूशन, आयोडीन सॉल्यूशन डाला है। जो हमने एक्टिविटी की थी ना क्लास 6 में, हमने एक्टिविटी की थी, तो इसमें हमने देखा था कि स्टार्च का जो आयोडीन सॉल्यूशन से क्या होता है, स्टार्च जो देखने को मिलता है। जो हमने यहाँ पे डाला बॉयल राइस डाला था ना, उसमें हमने स्टार्च पाया, लेकिन जो हमने च्यू करा हुआ था उसमें हमने नहीं पाया स्टार्च। क्यों? क्योंकि जो हमने च्यू कर लिया, जब राइस को च्यू कर लिया तो वो क्या कन्वर्ट हो गया, वो सलाइवा में मिक्स हो गया। सलाइवा में मिक्स हो गया तो स्टार्च किसकी फॉर्म में चली गया, वो शुगर की फॉर्म में चली गया। यहाँ पे ये लाइन लिखा है द सलाइवा ब्रेक डाउन। जब सलाइवा ब्रेक डाउन होता है तो स्टार्च किस में बन जाता है, स्टार्च एक शुगर की फॉर्म में बन जाता है। जब हम जब ज़्यादातर च्यू करते हैं, अच्छी तरह आप च्यू करोगे कुछ भी चीज़ को, जब आप 32 टाइम्स ना अपने खाने को च्यू करके देखना। 32 टाइम जब आप च्यू करोगे ना, आपका जो खाना होगा ना वो मीठा मीठा टेस्ट करने लग जाएगा। 32 टाइम जब आप च्यू कर लोगे तो वो मीठा टेस्ट करेगा। क्यों? क्योंकि आपके जो खाना होता है वो सलाइवा जो प्रोड्यूस होता है वो सलाइवा से मिक्स हो चुका होता है, वो शुगर की फॉर्म में आता है और इसलिए हमें खाना मीठा मीठा लगता है। तो इसलिए अच्छे से च्यू करके खाने से हमारा खाना जल्दी पच जाता है, ठीक है। द टंग इज़ अ फ्लैसी मस्कुलर ऑर्गन होती है जो अटैच होती है बैक टू द फ्लोर ऑफ द बकल कैविटी। हमारी जो टंग होती है, वो जीभ जो होती है वो हमारे माउथ से अटैच होती है और इट इज़ फ्री टू फ्रंट ऑन द कैन बी मूव्ड ऑल डायरेक्शन। हम अपनी जीभ को अच्छे से ऑल डायरेक्शन में मूव कर सकते हैं। डू यू नो द फंक्शन ऑफ द टंग? फंक्शन पता है आपको टंग का क्या फंक्शन होता है? बिसाइड द मिक्स सलाइवा, सलाइवा जो हमारे फूड में हमने च्यू करा है खाते समय, तो हमारी जो टंग होती है वो उसे चलाती है, खाने को च्यू करती है। और सलाइवा प्रोड्यूस कहाँ से होता है? टंग से ही होता है, जो कि हमें सलाइवा निकलता है। और च्यू हेल्प इन स्वेलिंग फूड, फूड को निगलने के लिए भी हमारी जो जीभ होती है, हमारी टंग होती है, वो बहुत इंपॉर्टेंट होती है। कैन वी टेस्ट फूड? फूड को भी टेस्ट कर सकते हैं अपने जीभ से। इट हैज़ टेस्ट बर्ड, इसमें टेस्ट बर्ड होते हैं जिसको जो करते हैं डिफरेंट टेस्ट हम ना फूड, सारे टेस्ट हमें देखने को मिलते हैं किससे? जीभ से। जैसे कि ये जीभ है हमारी, जीभ को अगर आप देखोगे ना, अगर आप एक एक चीज़ खा के देखो ना, आप क्या करना, पहले स्वीट खाना, जो कि सबसे पहले जब आप स्वीट खाओगे तो वो सबसे आगे वाली यहाँ पे लगेगी। यहाँ पे जो लगती है वो होती है स्वीट, मीठा। मीठा जो होता है वो कहाँ लगता है? हमारे सबसे फ्रंट पार्ट में। और यहाँ जब होता है ये सॉल्टी लगता है, नमकीन लगता है। यहाँ जो होता है वो खट्टा टेस्ट लगता है, सोर टेस्ट, SOUR, सोर टेस्ट लगता है साइड में यहाँ, ठीक है। और यहाँ पे सॉल्ट लगता है। और यहाँ सबसे लास्ट में जो होता है ना, यहाँ पे कड़वा टेस्ट आता है, बिटर टेस्ट आता है, ठीक है। आपको पता चल गया आपकी टंग जो होती है वो किस किस टेस्ट में होती है, ये आपको बताया गया है।
ओके उसके बाद हम यहाँ पे देख लेते हैं ये क्या बोला गया है टूथ डिके के बारे में। टूथ डिके क्या होता है? नॉर्मली बैक्टीरिया एंड प्रेजेंट इन आवर माउथ। जब हम अच्छे से ब्रश नहीं करते हैं तो हमारे जो दांत होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि हमारे बैक्टीरिया जो होता है दांत में वो हमें हार्म कर देता है हमारे दांतों को। हाउएवर इफ़ वी डू नॉट क्लीन आवर टीथ और माउथ ईटिंग, खाने के बाद, कुछ भी खाने के बाद हमने जब दांत साफ नहीं किए होते, कुल्ला नहीं किया होता, तो हमारी जो बैक्टीरिया है वो लग जाता है और बैक्टीरिया आल्सो बिगिन लीव, वहाँ पे रहना लग जाता है और ग्रो करने लग जाता है। जैसे जैसे वो ग्रो करेगा वैसे वैसे आपका दांत जो है देख रहे हो पूरा कीड़े ने खा चुका होता है। ऐसे जब वो खा लेता है तो हमारा पूरा दांत खराब हो जाता है। दिस बैक्टीरिया ब्रेक डाउन द शुगर और प्रेजेंट इन टू द लेफ्ट ओवर फूड एंड रिलीज एसिड। एसिड जो होता है वो रिलीज़ करता है। एसिड जो होता है वो जनरली डैमेज कर देता है हमारे टीथ को, जिसको हम टूथ डिके बोलते हैं। एसिड क्या करता है? हमारे दांत को ख़राब कर देता है और इट इज़ नॉट ट्रीट इन टाइम। अगर हमें इसको टाइम टू टाइम नहीं चेक करवाते तो हमारे दांत जो होते हैं बहुत ख़राब हो जाते हैं और झड़ जाते हैं। जैसे हम चॉकलेट खा लेते हैं, स्वीट्स और खा लेते हैं, ड्रिंक्स पी लेते हैं, कुछ भी बाहर की सॉफ्ट ड्रिंक्स और शुगर खा लेते हैं, है ना। तो ये चीज़ें देखने को मिलती हैं ज़्यादा खाकर हम कुछ भी खाते हैं। वन शुड क्लीन द टीथ विद द ब्रश एंड डेंटल, और डेंटल्स के पास चेक करवाना होता है। और स्पेशल स्ट्रॉन्ग थ्रेड विच इज़ मूव्ड बिटवीन टू टीथ एंड टेक आउट ट्रेडेड फूड पार्टिकल्स। अगर आपका फूड जो भी फंस जाता है उसके बारे में बताया कि कैसे एटलीस्ट ट्वाइस अ डे जो होता है हमें माउथ दिन में 2 बार हमें करना चाहिए दांत साफ, ये सब आपको बताया हुआ है यहाँ पे। और हमें गंदे जो हाथ हैं वो नहीं लगाने चाहिए अपने दांतों में। गंदे हाथ लगाने से हमारे दांत और ख़राब हो जाते हैं, ठीक है। और यहाँ पे बताया है कि समटाइम्स व्हेन यू ईट हरी, जब आप जल्दी जल्दी खाना खाते हो या फिर खाना खाते समय बोलते हो, हंसते हो, बोलते हैं ना खाना खाते समय, खाने समय कुछ भी बोलना नहीं चाहिए, तो इससे क्या होता है? हिकअप्स आते हैं। हिकअप्स क्या होते हैं? हिचकी आती है और खांसी आ जाती है। ऐसा क्यों होता है? जब हम खाते समय हंसते हैं या बात करते हैं तो ये क्यों होता है? क्योंकि जो हमारा खाना होता है वो विंड पाइप में चला जाता है। विंड पाइप क्या होता है? जहाँ से हम सांस लेते हैं। एक विंड पाइप होती है, एक खाने की पाइप होता है जिससे हम खाना खाते हैं, वो एक पाइप होता है जहाँ पे खाना जाता है अंदर, और एक होता है जो नाक से सांस जारी होती है। जब आप खाना खाते हो तो वो खाना जो होता है ना विंड पाइप में चला जाता है बजाय नीचे फूड पाइप में जाने के। तो जब वो गलत रास्ते पे चला जाता है, जब वो सांस रुक जाती है, जिस वजह से हमारे जो सांस के जो होते हैं वो अटक जाता है खाना, और फिर हमारे गले में फिर क्या होता है? हमारे प्रॉब्लम होती है हमारे गले में, जो कि बहुत जैसे कि हिचकी आ जाना, हिकअप्स आना और खांसी आ जाना, ये सब। इसीलिए खाना खाते समय ध्यान से खाना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आपको यहाँ पे बताया है फूड पाइप और ऑसिफोकस के बारे में। जैसे फूड पाइप जो होता है, स्वेलो द फूड पास, हमारे खाना जो होता है जो माउथ में गया उसके बाद यहाँ पे एक फूड पाइप होती है, हमारा खाना फूड पाइप में जाता है, उसके बाद क्या करते हैं? खाना निकलता है। और द फूड पाइप रन अलोंग द नेक, गर्दन के पास होती है। एंड यहाँ पे आप देख रहे हो फूड जो होता है ऐसे जाता है और स्टोमच में पहुँचता है। फिर खाना फूड पाइप से गया और फिर कहाँ गया? स्टोमच में गया। हमारा फूड पाइप कुछ इस तरीके का होता है, फ्लेक्सिबल टाइप का होता है। अगर हमने कुछ भी मोटी चीज़ खा ली तो हमारा जो होता है ऐसे फूल जाता है और फिर नॉर्मल पोजीशन में ऐसे सीधा भी आ जाता है। हमने कुछ भी चीज़ खाई होती है वो ईजिली चली जाती है, लेकिन हार्ड कुछ बहुत ज़्यादा खाया होता है तो वो अटक भी जाता है। इसीलिए चुई करके खाना चाहिए ताकि अटके ना। एंड द चेस्ट, जो चेस्ट एरिया में होता है हमारा स्टोमच होता है, वहाँ पे जाता है फूड पाइप के बाद। फूड पाइप जो होता है पुश डाउन द मूवमेंट ऑफ द वॉल ऑफ द फूड पाइप से सीधा स्टोमच में जाता है। एंड द मूवमेंट टेक इन प्लेस थ्रू आउट द एलिमेंट्री कैनाल एंड पुश द फूड डाउनवर्ड जाता है, नीचे को जाता है। फिर एट द टाइम ऑफ फूड इज़ नॉट एक्सेप्ट बाय आवर स्टोमच, अगर खाना जो होता है स्टोमच के द्वारा नहीं लिया जाता, ज़्यादा हमने खाना खा लिया होता है, फिर स्टोमच जो होता है वो नहीं लेता, तो वो क्या होता है? मोमेंट हो जाती है, हमारा खाना बैक आ जाता है हमारे माउथ में। क्यों? क्योंकि स्टोमच जो होता है वो खाने को एक्सेप्ट नहीं कर रहा था। फिर रिकॉल द इंस्टेंस व्हेन यू वोमिट आफ्टर ईटिंग, जब आप कुछ खा लेते हो ना तो यही चीज़ होती है, ज़्यादा खा लेने से हमारी वोमिटिंग भी आती है। जब आप खाना खा लेते हो ज़्यादा तो वोमिट आ जाती है। क्यों? क्योंकि स्टोमच जो होता है फुल हो चुका होता है और वो खाने को एक्सेप्ट नहीं करता। स्टोमच की बात करें तो स्टोमच इज ए थिक वॉल्ड बैग टाइप का होता है, ऐसे टाइप का होता है वो,
कुछ इस तरीके का होता है स्टोमेच, ऐसे बैग टाइप का, और जे टाइप का होता है, जे लाइक स्ट्रक्चर होता है। और इट इज़ द वाइडर पार्ट ऑफ द एलिमेंट्री कनाल, वाइडर पार्ट होता है, बहुत बड़ा पार्ट होता है एलिमेंट्री कनाल का, जो हमारे खाने को पचाता है। इट इज़ रिसीव फूड, फूड को रिसीव करता है, लेता है फूड पाइप से, फूड पाइप से कहाँ जाता है, स्टोमेच में जाता है, और उसके बाद कहाँ जाता है, स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है एट द अदर। फिर इनर लाइनिंग ऑफ द स्टोमेच जो होती है वो सिक्रेट करती है मुकस, मुकस और हाइड्रोक्लोरिक एसिड एंड डाइजेस्टिव जूस। ये तीन चीज़ जो होती हैं वो स्टोमेच में सिक्रेट की जाती हैं, स्टोमेच के द्वारा ली जाती हैं ये तीन चीज़, जैसे कि मुकस, हाइड्रोक्लोरिक एसिड एंड डाइजेस्टिव जूस। द मुकस जो फर्स्टली क्या होता है, मुकस क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है लाइनिंग ऑफ द स्टोमेच, स्टोमेच को प्रोटेक्ट करके लगता है। और द एसिड जो होता है वो किल करता है मैनी बैक्टीरिया, जो भी उसमें एसिड होते हैं मौजूद वो बैक्टीरिया को किल करता है, जो भी हमारे बैक्टीरिया होते हैं अंदर उसको मारता है। और फूड मेक इट मीडियम इन द स्टोमेच एसिड एंड हेल्प द डाइजेस्टिव जूस, डाइजेस्टिव जूस को करता है। जो डाइजेस्टिव जूस होते हैं वो हमारे खाने को डाइजेस्ट करते हैं, डाइजेस्टिव जूस होते हैं ब्रेक करते हैं डाउन इन प्रोटीन, प्रोटीन में कन्वर्ट करते हैं हमारे खाने को, जो भी हमने खाया है उसको हमने प्रोटीन में कन्वर्ट करते हैं। और इनटू द सिमिलर सब्सटेंस, जो भी हमने खाना खाया उसको एकदम पीस कर, जब वो पीसा जाता है उसके बाद वो प्रोटीन में कन्वर्ट होता है। उसके बाद हमने स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में पढ़ेंगे। यहाँ पे हमारी जो बॉडी थी, एक सेकेंड यहाँ पे बताई गई, ये नहीं, ये देखो, ये है फर्स्ट ऑफ ऑल ये हमारा स्टोमेच है। स्टोमेच के बाद जब स्टोमेच यहाँ से फूड पाइप से खाना गया स्टोमेच में गया, स्टोमेच के बाद कहाँ जा रहा है, ये नीचे, ये स्मॉल इंटेस्टाइन में, ये वाले एरिया में, ठीक है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे स्मॉल इंटेस्टाइन में गया, हाईली कॉलाइड, एंड ये कितना होता है, स्मॉल इंटेस्टाइन कितना होता है, 7.5 मीटर लॉन्ग होता है, बड़ा होता है, ठीक है। और ये रिसीव करता है, सिक्रेट करता है फ्रॉम द लिवर एंड द पैंक्रीज, बिसाइड साथ में इट्स वॉल आल्सो सिक्रेट जूस, ये जो जूस होते हैं वो सिक्रेट किए जाते हैं। जो लिवर होता है, लिवर भी क्या करता है, बाइल जूस होता है वो सिक्रेट करता है। बाइल जूस जब छोड़ता है, तो जब बाइल जूस को किसने छोड़ा, लंग्स ने छोड़ा, जब बाइल जूस लंग्स ने छोड़ा तो उसके साथ में कौन होता है, अटैच होता है एक गाल ब्लैडर क्या करता है, जूस को रखता है बचा के, गाल ब्लैडर स्टोर करके रखता है। जैसे हम कुछ भी चीज़ होती हैं स्टोर करके रखते हैं सामान को ताकि वो ना हो, तो वो गाल ब्लैडर जो होता है वो लंग्स से जो जूस निकला है बाइल जूस, वो गाल ब्लैडर संभाल के रखता है। लिवर क्या होता है, रेडिश ब्राउन ग्लैंड होता है, जो कि अपर पार्ट होता है ऑफ द एंडोमन अबंडमेंट ऑफ द राइट साइड में होता है आपके सीधे हाथ की तरफ। इट इज़ द लार्जेस्ट ग्लैंड ऑफ द बॉडी, क्या पता चला आपको, लिवर क्या है, एक लार्जेस्ट ग्लैंड ऑफ द बॉडी है, ग्लैंड है, एक लार्जेस्ट ग्लैंड है बॉडी का, जो कि बाइल जूस सिक्रेट करता है। जैसे कि हमने बताया कि वो क्या करता है, फिर उसका जो सिक्रेट करा हुआ जूस है वो कहाँ स्टोर होता है, गाल ब्लैडर में स्टोर होता है। और द बाइल जो होता है, बाइल जूस क्या करता है, इम्पॉर्टेंट रोल क्या होता है, डाइजेस्ट द फैट, जो भी हमने फैटी चीज़ खाई होती है उसको डाइजेस्ट करना। कुछ भी हमने तला खाते हैं, हम कुछ भी ऐसी फैटी चीज़ खाते हैं जिसमें फ़ैट होता है, वो हमारे फैट को क्या करता है, डाइजेस्ट करता है। कौन, बाइल जूस, जो कि किसके द्वारा निकाला जाता है, लंग्स के द्वारा। रिमेंबर डैट, बाइल जूस किसके द्वारा निकाला जाता है, लंग्स के द्वारा, और गाल ब्लैडर में स्टोर करा जाता है। और पैंक्रीज क्या होता है, एक क्रीमी कलर का ग्लैंड होता है, हमारी बॉडी में एक क्रीमी कलर का ग्लैंड होता है, स्टोमेच के पास होता है, ठीक है। और द पैंक्रीज जूस जो होता है वो निकाला जाता है किसके द्वारा, पैंक्रीज के द्वारा। एक पैंक्रीज जूस निकाला जाता है जो कि क्या करता है, कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स और प्रोटीन को सिंपलर फॉर्म में कन्वर्ट करता है और खाने को पचाता है। जितने भी जूस निकाले जाते हैं ना वो क्या करते हैं, खाने को पचाने में मदद करते हैं। हमारे खाना तभी तो पचेगा, खाना पचेगा नहीं तो हमारी बॉडी काम कैसे करेगी। तो ये जितनी भी चीज़ें हैं वो खाना पचाने के काम करती है। जैसे कि हम अभी बैक आते हैं उसी पिक्चर में और मैं आपको समझाती हूँ। जैसे कि एक सेकेंड, इसमें हमने देखा ये है हमारा लिवर, ये लिवर है और लिवर के साइड में है गाल ब्लैडर। गाल ब्लैडर में स्टोर किया जाता है
बाइल जूस किसके द्वारा निकाला जाता है? लिवर के द्वारा। और स्टोर कौन करता है? गाल ब्लैडर स्टोर करता है। ओके, और जो स्टोमेच होता है, स्टोमेच के पास क्या होता है? ये पैंक्रीज होता है। पैंक्रीज क्या करता है? पैंक्रीज जूस को निकालता है। जो हमने खाया होता है कार्बोहाइड्रेट्स, फैट्स, मिनरल्स, जो भी खाते हैं वो जूस जो होता है वो हमारे खाने को पचाता है, डाइजेस्ट करता है। और बाइल जूस भी हमारे फैट को पचाने में मदद करता है। ठीक है, उसके बाद खाना जाता है पैंक्रीज जूस के बाद, जो भी पचाया हुआ खाना होता है उसके बाद जाता है ये स्मॉल इंटेस्टाइन के पास। ये दिख रहा है आपको, ये पूरा जो बीच वाला हिस्सा है ये पूरा लंबा दिख रहा है, इतना लंबा है। ये होता है 7.5 मीटर लॉन्ग। ठीक है, लॉन्ग होता है 7.5 मीटर, जो बीच वाला हिस्सा होता है। जब हमने पैंक्रीज जूस के बाद फिर कहाँ जाता है कि स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है हमारा खाना। अब हम देखते हैं आगे, या तो हमने पढ़ लिया था। उसके बाद हम जाते हैं द पार्शली डाइजेस्टिव फूड जो होता है, जो हमने डाइजेस्ट कर लिया, रिच द लोअर पार्ट ऑफ द स्मॉल इंटेस्टाइन। हमने बात की जब हम स्मॉल इंटेस्टाइन में जाता है, फिर इंटेस्टिनल जूस जो होता है कंप्लीट द डाइजेशन ऑफ ऑल कंपोनेंट्स ऑफ द फूड। जब अब सारा खाना जब डाइजेस्ट हो जाता है, फिर द कार्बोहाइड्रेट गेट ब्रोकन इनटू द सिंपलर सब्सटेंस, शुगर में कन्वर्ट होता है। जो कार्बोहाइड्रेट है वो किस में कन्वर्ट होता है? स्टार्च में। और स्टार्च फिर किस में कन्वर्ट होता है? शुगर में कन्वर्ट हो जाता है। जब हमने सलाइवा खाया, सलाइवा कन्वर्ट हुआ, जो हमने एक्टिविटी की थी उसमें देखा था कि क्या हुआ, शुगर कन्वर्ट हुई, शुगर में कन्वर्ट हुआ हमारा खाना। फिर शुगर किस में कन्वर्ट होता है? ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है। किस में? ग्लूकोज में कन्वर्ट होता है हमारा खाना। ठीक है, फिर फैट जो होता है वो क्या करता है? फैटी एसिड में कन्वर्ट होता है। ये सब चीज़ें जो है ना कन्वर्ट होती हैं, जो चीज़ पच जाती हैं। जैसे हमने फैट खाया, उसको इतने कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस ने क्या किया? एक सिंपल सब्सटेंस में कन्वर्ट किया। जब उसे सिंपल सब्सटेंस में कन्वर्ट किया, फिर वो क्या बना? एक एसिड में कन्वर्ट हुआ, जो कि हमारे खाने में पहुंचता है। तभी तो ब्लड के थ्रू जाएगा सारा खाना, है ना। फिर हमारे जो भी हमने खाया तभी तो हमारे खाना जो है लगेगा, और हमारे खाने जब लगेगा तो हमारी ग्रोथ होगी। तो हमारा जो फैट है वो किस में कन्वर्ट होता है? फैटी एसिड में कन्वर्ट होता है ना। एंड जो प्रोटीन है वो एमिनो एसिड में कन्वर्ट होता है। ये नाम आपको याद रखने हैं, किस चीज़, कौन सी चीज़ किस में कन्वर्ट हो जाती है हमारी बॉडी में जाकर। जो भी प्रोटीन है हमने खाया वो एमिनो एसिड में कन्वर्ट हो जाता है। ठीक है, और ये हमारे खाने को डाइजेस्ट करता है। अब हम बात करें एब्जॉर्प्शन इन स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन का क्या काम होता है? हमने क्या देखा था? स्टोमेच तक देखा था। स्टोमेच क्या करता है? उसके बाद कहाँ जाता है? पैंक्रीज में जाता है। स्टोमेच के बाद पैंक्रीज में गया, पैंक्रीज के बाद क्या हुआ? डाइजेस्ट हुआ फूड। उसके बाद कहाँ पहुँचा? स्मॉल इंटेस्टाइन में पहुंचा। फिर क्या हुआ? द डाइजेस्टिव फूड कैन बी नाउ पास इनटू द ब्लड वेसल्स। ब्लड के थ्रू सारा खाना जब जाता है, पहुंचता है, और इन द वॉल ऑफ इंटेस्टाइन में पहुंचता है। फिर द प्रोसेस क्या बोलते हैं? एब्जॉर्प्शन, जो हमारा पूरा बॉडी ने एब्जॉर्ब कर लिया होता है जो भी हमने खाया है। और द इनर वॉल ऑफ द स्मॉल इंटेस्टाइन हैव थाउजेंड ऑफ फिंगर लाइक आउटग्रोथ्स, जिसको हम विली बोलते हैं। उसको कैन यू गेस दैट द रोल ऑफ विनी, क्या विली जो होती है ना वो किस तरीके की होती है? ये एक द विली इंक्रीज द सरफेस एरिया ऑफ द एब्जॉर्प्शन ऑफ द डाइजेस्टिव फूड। जो हमने डाइजेस्ट करा हुआ फूड होता है उसमें विली कुछ इस तरीके की होती है, ऐसे फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होता है इसका, ऐसे तरीके का होता है। और इसमें ब्लड वेसल्स होते हैं, इसके बीचों बीच ब्लड वेसल्स होते हैं जो कि खाने को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। जो हमारा पूरा ब्लड है, ब्लड वेसल्स हैं, वो खाने को एब्जॉर्ब कर लेते हैं। और ईच विलीज हैज़ अ नेटवर्क थिन एंड स्मॉल ब्लड वेसल्स इसमें क्लोज होते हैं इस सरफेस में। जो हमने देखा था स्मॉल इंटेस्टाइन कुछ इस तरीके का होता है, उसमें जो इस फिंगर लाइक स्ट्रक्चर होता है वो उसको कहते हैं हम विली, जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। और द सरफेस ऑफ द विली एब्जॉर्ब करता है डाइजेस्टिव फूड मटेरियल्स। जो विली है वो क्या कर लेता है? डाइजेस्टिव फूड मटेरियल्स को एब्जॉर्ब कर लेता है। और द एब्जॉर्प्शन सब्सटेंस आर ट्रांसपोर्ट विया ब्लड वेसल टू डिफरेंट ऑर्गन्स में जाता है हमारे बॉडी में। और जो हमारी बिल्ड कॉम्प्लेक्स सब्सटेंस है सच एज द प्रोटीन, जो होता है हमारे बॉडी में लग जाता है। जैसे कि हमारी सारी जो भी ज़रूरत होती है बॉडी को, प्रोटीन की, मिनरल्स की, विटामिन्स की, वो सब पूरी हो जाती हैं। दिस इज़ कॉल्ड एसिमिलेशन। इसको हम क्या बोल देते हैं? एसिमिलेशन बोलते हैं। किसको? जो भी हम खाना एब्जॉर्ब हो चुका होता है हमारे ब्लड में, उसको हम बोलते हैं एसिमिलेशन।
इन द सेल ग्लूकोज ब्रेक डाउन विद द हेल्प ऑफ ऑक्सीजन। जो ग्लूकोज होता है वो क्या करता है, ऑक्सीजन के साथ मिलता है और जो कार्बोहाइड्रेट होता है एंड इनटू कार्बोहाइड्रेट एंड वाटर वो निकल जाता है हमारे शरीर से। कार्बोहाइड्रेट निकलता है, ऑक्सीजन हम लेते हैं और कार्बोहाइड्रेट छोड़ते हैं, है ना। और वाटर जो हमने पिया होता है वो भी निकलता है और द एनर्जी इज़ रिलीज। हमारी एनर्जी होती है वो एनर्जी हमें मिलती है, जब हम ऑक्सीजन लेते हैं हमें एनर्जी मिलती है। और द फूड दैट रिमेन अनडाइजेस्ट एंड अनअब्जॉर्ब एंटर द लार्ज इंटेस्टाइन। अब हमने क्या पढ़ा, स्मॉल इंटेस्टाइन जो होता है उसमें गया और जो भी खाना होता है जो अब्जॉर्ब कर लिया होता है उसके बाद भी जो खाना होता है वो डाइजेस्ट नहीं होता, वो लार्ज इंटेस्टाइन में पहुंच जाता है, बड़े वाले लार्ज इंटेस्टाइन में। ये क्या होता है, 1.5 मीटर लेंथ होती है इसकी, बड़े वाले की, लार्ज इंटेस्टाइन की, ठीक है। और इट फंक्शन क्या होता है, एब्जॉर्ब कर लेता है वाटर एंड सम सॉल्ट ऑफ अनडाइजेस्टेड फूड। जो भी डाइजेस्ट नहीं होता फूड को उसको ले लेता है और सॉल्ट और वाटर को एब्जॉर्ब कर लेता है। एंड द रिमेन वेस्ट पासिस इनटू रेक्टम एंड द रिमेन देयर आर सेमी सॉलिड फेसेस। जो होते हैं, जो भी हमारे अनडाइजेस्ट फूड होते हैं वो निकल जाते हैं किसके, रेक्टम के थ्रू। एंड द फिजिकल मैटर, जो हार्ड मैटर होते हैं वो भी हमारे निकल जाते हैं एनस के द्वारा, और इसको बोल देते हैं हम इंजेशन। क्या बोलते हैं, इजेशन, इजेशन, इंजेशन और इजेशन। एक हमने पढ़ा था शुरुआत में इंजेशन, इंजेशन और इजेशन, इन दोनों में डिफरेंट है। इंजेशन क्या होता है, इजेशन होता है जो हमारा खाना निकल गया और इजेशन होता है जो हमने खाना लिया, दोनों प्रोसेस, ठीक है। डाइजेस्ट इन द ग्रास ईटिंग एनिमल, हमने देख लिया ह्यूमन का कैसे कैसे हमारे पार्ट होते हैं, एक एक पार्ट ने बहुत अच्छे रोल जो हमने प्ले किया। उसके बाद हम बात करते हैं अब एनिमल्स की। एनिमल्स क्या करते हैं, घास खाते हैं। वो क्या करते हैं, घास खाते हैं, जैसे कि काऊ होती है, बफेलो होती है, वो घास खाती है और च्यू करती है कंटिन्यूसली इवन दे आर नॉट ईटिंग। जब आपने देखा होगा खाना जो है ना, बैठे बैठे गाय जो होती है, बफेलो जो होती है, वो कुछ ना कुछ चबा रही होती है, तो वो अपने घास जो होती है वही चबाती है। घास को जो है ना वो क्विकली सेलो कर लेती है, निगल लेती है घास को और वो स्टोर कर लेती है, उसको बोलते हैं रमन, रमन को बोलते हैं। और हेयर द फूड गेट्स पार्सली डाइजेस्ट इज कॉल्ड द कर्ड। जैसे कि यहाँ पे आपको स्ट्रक्चर बताया, ये होता है रमन, एक पेट होता है उसको बोलते हैं हम रमन। रमन क्या होता है, जहाँ पे जब घास उसने खाई और सेलो कर ली, सेलो मतलब निगल ली, अब वो रखे रखती है अपने रमन में, और जो रख के रखती है उसको बोलते हैं कर्ड। जो भी उसने खाया, जैसे कि उसने स्वेलो किया, और जो भी अनडाइजेस्टिव फूड होता है वो उसको कर्ड बोला जाता है। जो भी खाना खाया उसको कर्ड बोला जाता है, जो उसने पेट के अंदर रखा। और उसको कर्ड को जब वो निकालती है माउथ में, जिसने खाना खाया था वो स्वेलो किया था, वो धीरे धीरे करके निकालती है और चबाती रहती है, चबाती रहती है। इस प्रोसेस को हम रूमिनेशन कहते हैं, जो वो धीरे धीरे करके चबाती है, निकालती है, चबाती है, निकालती है, चबाती है, ठीक है, उसको हम बोलते हैं रूमिनेशन। एंड दीज एनिमल्स आर कॉल्ड रूमिनेट्स, ठीक है। आपको ये प्रोसेस समझ आ गई। पहले उसने खाना उसने खाया, रमन में रखा, जो भी रखा हुआ खाना है उसको कर्ड बोला जाता है, और फिर जब वो धीरे धीरे निकालती है उसे रूमिनेशन प्रोसेस बोलते हैं, और ऐसे एनिमल को रूमिनेट्स बोलते हैं। ग्रास इज रिच इन सेल्यूलोज, ग्रास जो होती है ना, घास में क्या होता है, सेल्यूलोज पाया जाता है, जो कि ह्यूमन इसको नहीं खा सकते, ह्यूमन बीइंग्स इसको नहीं खा सकते। और कुछ एनिमल्स होते हैं, टाइगर, लॉयन, ये भी सेल्यूलोज को नहीं खा सकते। क्यों, क्योंकि ये पचा नहीं सकते। जैसे कि गाय है, गाय ने तो अपने कर्ड में रखा, कर्ड को बाहर निकाला, फिर खाया, फिर रखा, फिर निकाला, तो हम सब तो ये ऐसा नहीं कर सकते। तो ये क्या होती है, गाय जो होती है वो सेल्यूलोज को खा लेती है, घास को खा लेती है। और अ टाइप ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स और रूमिनेट्स लाइक कैटल, डियर एसेट्रा। ये रूमिनेट्स कौन कौन से होते हैं, कैटल होते हैं, डियर होते हैं, काऊ होते हैं, रूमिनेट्स जो एनिमल्स होते हैं। और बैक्टीरिया प्रेजेंट इन रमन, जो भी बैक्टीरिया होता है रमन में प्रेजेंट होता है पेट में, वो क्या करता है, डाइजेशन इन सेल्यूलोज। जो भी उसमें बैक्टीरिया होता है ना, वो सेल्यूलोज को पचाने में मदद करता है। मैनी एनिमल्स इंक्लूडेड ह्यूमंस एंड कैन नॉट डाइजेस्ट सेल्यूलोज, हम डाइजेस्ट नहीं कर सकते सेल्यूलोज को। लाइक हॉर्स, रैबिट, ये सब स्मॉल, ये जो ऐसे एनिमल्स होते हैं ये कर लेते हैं। हॉर्स होता है, हैव अ लार्ज सैक लाइक स्ट्रक्चर होता है, जिसे बोलते हैं कैइकम, कैइकम बिटवीन द ऑस्मोकस। ऑस्मोकस क्या होता है, जो हमारी फूड पाइप होता है, और स्मॉल इंटेस्टाइन जो होता है, जैसे कि इसमें भी स्मॉल इंटेस्टाइन है यहाँ पे, और ये फूड पाइप है, इसके बीचों बीच ये क्या होता है हमारा, इसके काऊ में स्टोमेच होता है, ठीक है। और ये होता है पीछे कैइकम,
ये सब पार्ट्स बताए हुए हैं, ठीक है। द सेलुलोज ऑफ द फूड इज डाइजेस्ट हेयर बाय द एक्शन ऑफ सर्टेन बैक्टीरिया विच आर नॉट प्रेजेंट इन ह्यूमन्स। कुछ बैक्टीरिया होते हैं वो ह्यूमन्स में प्रेजेंट नहीं होते हैं, इसलिए हम सेलुलोज नहीं खा सकते। वो पचाने में मदद, हमारे जो काऊ को खाने में जो है बैक्टीरिया पचाने में मदद करते हैं सेलुलोज को। सो फार यू हैव लर्न अबाउट एनिमल्स विच प्रोसेस इज डाइजेस्टिव सिस्टम, बट देयर आर मैनी स्मॉल ऑर्गन्स विच डू नॉट हैव माउथ एंड डाइजेस्टिव सिस्टम। देन किसी में जो होते हैं ना, कुछ एनिमल्स तो माउथ भी नहीं होता, और वो कैसे खाते हैं, किसी एनिमल्स में आपने देखा होगा माउथ नहीं होता, जैसे कि बहुत सारे होते हैं जो अपने डाइजेस्ट को कैसे वो पचाते हैं। उनमें से एक होता है एमोएबा। एमोएबा क्या करता है, एमोएबा इज़ अ माइक्रोस्कोपिक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म, माइक्रोस्कोप में ही देखा जा सकता है। ये एमोएबा होता है कुछ इस तरीके का होता है, जैसे हमने देखा होगा वाटर में हरा हरा तरीके का होता है ना, वाटर होता है उसमें बैठे रहते हैं ऐसे हरे तरीके, जैसे हम इसे बोलते हैं एमोएबा। ऐसे होते हैं हरे हरे ग्रीन कलर के होते हैं, वो वाटर पाउंड में बैठे होते हैं, दिखाई देंगे आपको। तो एमोएबा जो होता है बहुत ही ऐसा सब्सटेंस होता है ना जिसको हम बहुत नहीं देख सकते, इसको माइक्रोस्कोप में ही देखा जा सकता है, बहुत कम छोटे छोटे से होते हैं। इसमें एक सिंगल सेल सब्सटेंस होता है, इसके अंदर सिंगल सेल होता है, और ये किस तरीके का होता है, इसके अंदर सेल मेम्ब्रेन होता है एक, और राउंड कलर का, और न्यूक्लियस पाया जाता है। जिस सेल के अंदर हमने देखा था न्यूक्लियस होता है वो भी होता है, जैसे ये रहा न्यूक्लियस होता है, और स्मॉल लाइक बबल वैक्यूम होता है इसमें, वैक्यूलम, ये रहा फूड वैक्यूम, छोटे छोटे वैक्यूम होते हैं, और इन्हें साइटोप्लाज्म भी होता है। एमोएबा कंटेन चेंज इन शेप और पोजीशन वो इजीली चेंज कर लेता है एमोएबा। और जो होता है फिंगर लाइक प्रोजेक्टल कार्ड फिजोफोडिया, जो अपने खाने को पचाता है उसको बोलते हैं फिजोफोडिया। फिजोफोडिया होता है, और फॉल्स फीट मोमेंट कैप्चर ऑफ फूड, ये जो होते हैं ना इस तरीके के होते हैं, कुछ ऐसे ऐसे होते हैं, इस तरीके के होते हैं, वो मूवमेंट ईजिली कर लेते हैं। जैसे यहाँ पे खाना आया उन्हें अंदर ले लिया ऐसे करके, खाना पास में लगा तो उसने ऐसे करके अंदर ले लिया, इस तरीके से ये खाते हैं, ठीक है, कैप्चर कर लेते हैं, मूवमेंट करते हैं और खा लेते हैं। एमोएबा फूड जो होते हैं सब फीड सम माइक्रोस्कोपिक ऑर्गन, छोटे छोटे एनिमल्स जो होते हैं माइक्रोस्कोपिक ऑर्गन्स को खाते हैं, और सेंस फूड इट पुश आउट फिजोफोडिया को आउट बाहर निकालते हैं, एंड द फूड पार्टिकल्स को ले लेते हैं अंदर, और द फूड बिकम ट्रैप्ड बाय द फूड वैकल। फीड वैकल जो होता है उसके, जैसे यहाँ पे फूड वैकल है, उसको उसके अंदर ले लेते हैं फूड को, ठीक है। डाइजेस्टिव जूस जो होता है वो सीक्रेट किया जाता है फूड वैकल में। फूड वैकल में भी ये जो होता है इनका डाइजेस्टिव फूड जूस जो होता है वो निकाला जाता है, जिससे डाइजेस्ट हो जाए इनका खाना और ब्रेक डाउन हो जाए सिंपलर सब्सटेंस में, जैसे कि सभी का होता है। जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम जो होता है ना, जैसे हमारा भी ह्यूमन्स का भी होता है, वो भी जूस निकालते हैं और हम क्या करते हैं सीक्रेट करते हैं और डाइजेस्ट कर लेते हैं, और इनका भी सेम ऐसे ही होता है। और अनडाइजेस्ट जो फूड होता है वो भी बाहर निकल जाता है, इनका बाहर निकल जाता है। और बेसिक प्रोसेस जो होती है ना सब फूड खाने की, सबकी नेचर जो ऑल एनिमल्स की सेम ही होती है, जो भी प्रोसेस हमने देखी। उसके बाद अगर हम देखें बाद में आप चैप्टर इसमें पढ़ोगे इंटेस्टाइन के बारे में, जो कि बहुत तरीके के इंटेस्टाइन जो है प्रोसेस करते हैं। तो फिर हमने इस चैप्टर में सारी चीज़ें जान ली हैं बेसिकली। और एक चीज़ है यहाँ पे डायरिया जो होता है, डायरिया इज़ अ वाटर स्टोली फिगर। डायरिया बेसिकली ऐसा होता है जो कि अगर हम कुछ ख़राब खाना खा लेते हैं, या फिर गंदा पानी पी लेते हैं, या फिर गंदा कुछ बासी खाना खा लेते हैं ना, तो और पानी की कमी से भी हमारा डायरिया होता है, जो कि डॉक्टर जो क्या कहते हैं पानी की कमी से जो होता है ना उसको फिर ORS देता है। ORS का घोल आपने देखा होगा, पिया होगा, ORS घोल होता है वो देता है, जो होता है इसका नाम होता है ओरल डिहाइड्रेशन सॉल्यूशन, जो भी पानी की कमी होती है उसको सॉल्व करता है, इसको बोलते हैं डायरिया, ठीक है। तो ये था आपका चैप्टर। आई होप आपको समझ आया हो ये चैप्टर। कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं और लाइक्स ज़रूर कर दें। बाय गाइस, मिलते हैं नेक्स्ट चैप्टर में।